जय जोहार जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। भानु के ब्लॉग चैनल में आप मन के स्वागत हवय। आज झमाझम बारिश करत हेवय। बारिश के नज़ारा बहुत मस्त हवय। बहुत पानी गिरत हेवय, बहुत ज़्यादा। त कहाँ गिरत हे, कैसे गिरत हे, चलो देखो हमार आगे के वीडियो में। जान गया पानी लाने के लिए अब जावत है पानी नरवा में बहावत है वह कैसा पानी गिरा थे वह देखा था संगवारी हो एकदम चूहा थे वह छान ही ऐसे टाइप के पानी गिरा थे वह झमाझम बारिश करत है वह हमारे गाँव ससामा आप मन देख सकता हो। यहाँ दे गुदगुदाले पानी गद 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 गिरा थे वह नहाए के मन कर ही तो नहा लू संगवारी। हम लोग सर्दी धर लेते नहीं नहावन भैया। देखो कैसन पानी गिरत है झमाझम बादल ल देखो हो नहीं आवते पानी आई की दिखावत नहीं लेकिन नहीं दिखते का करवे दिखाते तो मजा आती ले आती। देखो जी हाँ ये ट्रैक्टर में कैसे देखे ट्राली में तो मैं पता चलत है वह अब ये देखो ये डाला दिखा के देखा था वहाँ ये दे और थोड़ा सा आगे बढ़ूँ आगे बढ़ के उतिल दिखा कोशिश करत हूँ आप मतलब देख लो संगवारी उड़ार के नज़ारा ले दे पूरा हमर गली एकदम पेक हो गया हवा जिसे नाली असन लागे लल्ले हवा। तो जय जोहार जय छत्तीसगढ़ संगवारी आप मन देखे हो भानु के ब्लॉग में भारी बारिश। तो एक महीना से हमारे गाँव सासा में भारी बारिश होवत है।